Good morning, dear students. I, Sumandangi, welcome you all in our English class. Today we are going to read lesson number 7 from the book Stepping Stone. And the name of the lesson is Save the Tiger. Have you seen the tiger? What is the color of tiger? It is yellow in color and it has stripes on his body. In this lesson, we will read about the tigers, how the features are, features of tigers are, what type of looks are of tigers. Let's read in this lesson, beta. Yes, beta. This is lesson number 7 and the name of the lesson is Save the Tiger. Save means bachana. Do you know him? Kya aap ise jante hain? He is a member of the cat family. Ye cat family ka ek sadasya hai. Member means sadasya. The lion, the leopard, the jaguar and the lynx all are his cousins. Lions, leopard, jaguar, lynx, ये सभी क्या हैं? ये सभी भाई बहन हैं. He is the tiger और ये क्या है? एक tiger है. From the nose to tail, the tiger is 10 feet long. Nose से लेके tail तक जो tiger होता है वो 10 feet लंबा होता है. His weight is about 350 kilograms और इसका जो weight होता है, जो भार होता है, it is about 350 kilograms, 350 किलो का होता है. His body has a lovely coat. इसकी जो body होती है, जो शरीर होता है, उसके ऊपर एक बहुत ही सुंदर coat होता है. It is of yellow and orange color with narrow black strips, जो कि orange color का होता है. देखो, you can see in the picture, it is of orange and yellow color. And there are black strips on the body. The cheeks of the most tigers are white. Iske jo cheeks hote hain, they are white in colors. He has a white spot over each eye. Iski jo eyes hoti hain, unke upar white color ka jo hai spot hota hai. His whiskers also white. Iski jo whiskers hote hain, yani ke jo moochhon wala jo sthan hota hai, ye bhi kis tarah hoti hain, white hoti hain. His eyes are large and round. इसकी जो आंखें होती हैं वो बड़ी बड़ी होती हैं और गोल होती हैं, round होती हैं. He can see things clearly at night. और वो रात को भी आसानी से चीजें देख सकता है. See means देखना. He has sharp ears. उसके जो ears होते हैं, they are sharp. You can see in the picture. And a good nose. और उसका एक सुंदर सा नाक होता है. He can hear the lowest sound और ये थोड़ी सी भी sound को, आवाज को सुन सकता है. He can smell things from distance और वो दूर से भी चीजों को सूंघ सकता है. Smell means सूंघना. His paws have pads. उसके जो पैर होते हैं, पंजे होते हैं, they are padded, वो गद्देदार होते हैं. The paws make no sound और इस तरह से जो उसके पंजे होते हैं वो बिल्कुल भी आवाज नहीं करते. When he walks or runs, और इस तरह से जो उसके जो पंजे होते हैं वो गद्देदार होते हैं. जब भी वो भागता है या चलता है तो उसके पैरों से आवाज नहीं आती है. Tigers do not take fruit, milk और vegetables. जो tigers होते हैं, they do not take fruit. वो ना ही तो फल खाते हैं, ना ही दूध पीते हैं और ना ही vegetables, सब्जियां खाते हैं. They like the flesh of goat. Flesh होता है बेटा मांस. They like the flesh of goat, deer, rabbit, etc. वो किसका मांस खाना पसंद करते हैं? Goat का, जो बकरियां होती हैं, deer का, rabbit का. Rabbit क्या होते हैं? खरगोश. वो इन सभी का, goat का, deer का, rabbit का मांस खाना पसंद करते हैं. They kill an animal only when they are hungry. Hungry क्या होता है? भूखा. They kill, kill means मारना. They kill an animal only when they are hungry. वो किसी भी एनिमल को, किसी भी पशु को तब मारते हैं जब वो बहुत ज्यादा भूखे होते हैं. They never kill it for sport. वो कभी भी जो है, जो पशु होते हैं उनको वैसे ही खेल खेल में नहीं मारते हैं. वो जब भी उनको मारते हैं जब वो बहुत ज्यादा भूखे होते हैं. They dislike the hot sun. Dislike means नापसंद करना. They dislike the hot sun. उन्हें गर्मी जो है पसंद नहीं है. They love the cool shade of the forest trees. They love, उन्हें पसंद है. क्या पसंद है? Cool shade of the forest trees. जो जंगलों के अंदर जो पेड़ों की छाया होती है, ठंडी छाया होती है, वो उन्हें बहुत ज्यादा पसंद होती है. They sleep by day and
hunt by night. They sleep by day. वो दिन में सोते हैं and hunt by night. और रात में वो अपना शिकार करते हैं. Hunt means शिकार करना. They don't hunt in packs. Packs होता है इकट्ठे होकर. They don't hunt in packs. वो इकट्ठे होकर कभी भी शिकार नहीं करते हैं. Packs होते हैं बेटा group of tigers. They love to hunt alone. वो अकेले ही जो है शिकार करना पसंद करते हैं. They like to eat in a quiet place. वो हमेशा शांत स्थान पर. Quiet means शांत. वो हमेशा शांत स्थान पर खाना पसंद करते हैं. So they drag their food to a corner. Drag means खींचना. इसलिए वो अपने भोजन को जो है एक कोने में खींचकर ले जाते हैं. After eating, they go to a pool or river for water. After eating और खाने के बाद they go to pool, वो किसी तालाब या नदी के ऊपर पानी पीने के लिए जाते हैं. They run very fast, वो बहुत तेज दौड़ते हैं. They can swim also, वे तैर भी सकते हैं. They are not good at climbing trees, लेकिन वो पेड़ों के ऊपर चढ़ने में ज्यादा अच्छे नहीं होते हैं. But tiger can jump to great heights. लेकिन जो tigers होते हैं, they can jump. वो jump कर सकते हैं बहुत ही ऊंची heights तक. The forest is their home. जो जंगल होते हैं, वही उनके घर होते हैं. When a tiger is young, he lives with his mother in a cave. जब जो ये tigers छोटे होते हैं, तो वो अपनी माता के साथ गुफाओं में रहना पसंद करते हैं. He also has brothers and sisters there. He also has brother and sisters there. उनके भाई और बहन भी वहाँ पर उनके साथ रहते हैं. They live with their mother for 1 year. वो अपनी माता के साथ लगभग एक वर्ष तक रहते हैं. She gives her cub lessons in hunting. कब होते हैं बेटा जो बच्चे होते हैं उनको cubs बोलते हैं. She gives her cub lessons in hunting. वो उन्हें शिकार करने के सिखाती है. Now the adult tiger can easily hunt for food. और इस तरह से जो tigers होते हैं, adult tigers होते हैं, वो आसानी से जो है शिकार कर लेते हैं. Some years ago, the tigers were many thousand in number. Some years ago, बहुत साल पहले की बात है. The tigers were many thousand in number. जो tigers थे, they were thousand in numbers. They lived in forest. वो जंगलों में रहते थे. And had enough to eat. और उनके पास खाने के लिए बहुत सारा भोजन था. They ate the flesh of wild animals. They ate. और वो जो wild animals थे, जो जंगली पशु थे, उनका मांस खाते थे. But man started killing tigers. लेकिन जो मनुष्य है, उसने जो था tigers को मारना शुरू कर दिया. He also cut down the forest. और उसने जंगलों को भी काटना शुरू कर दिया. Where टाइगर्स लीव, जहां पर जो टाइगर्स थे वो रहते थे. ओनली मैन इज द एनिमी ऑफ टाइगर्स. ओनली मैन, केवल मनुष्य ही जो है टाइगर्स का शत्रु है. एनिमी मीन्स शत्रु. ही हैज टेकन अवे देयर होम एंड फूड. क्योंकि उसी ने उनके जो भोजन है, उनके घर है, उनको ले लिया है. सम ऑफ द टाइगर्स आर प्रिटी एंग्री. और इस तरह से जो टाइगर्स हैं, वो बहुत ज्यादा गुस्से वाले होते हैं. दे हैव बिकम मैन ईटर्स. और इसलिए वो जो है मैन ईटर्स, मनुष्यों को खाने वाले बन गए हैं. वी मस्ट सेव द टाइगर. हमें जो है इन टाइगर्स को बचाना चाहिए, इनका सुरक्षा करना चाहिए. तो इस लेसन के अंदर बेटा हमें क्या बताया गया है कि जो टाइगर्स हैं, दे आर लिविंग इन द फॉरेस्ट, बट जो मैन है, दे आर कटिंग डाउन द ट्रीज. दे आर कटिंग डाउन द ट्रीज. सो जो टाइगर्स हैं, उनको रहने के लिए जगह नहीं मिल रही है, उनको खाने के लिए जो है एनिमल्स नहीं मिल रहे हैं. तो इसलिए जो है टाइगर्स ने जो था आदमियों को खाना शुरू कर दिया है. तो हमें जो है फॉरेस्ट को नहीं काटना चाहिए. तो इस तरह से इस लेसन के अंदर हमें यही बताया गया कि हमें जो टाइगर्स हैं उनको बचाना चाहिए. आई थिंक बेटा आपको इस समझ में आ गया होगा. यस बेटा, लेट्स डू डिफिकल्ट वर्ड्स ऑफ लेसन 7, सेव द टाइगर. फर्स्ट इज बेटा मेंबर, member, मेंबर. मेंबर क्या होता है? सदस्य. नेक्स्ट इज वेट, weight, वेट. वेट क्या होता है? भार. नेक्स्ट इज स्ट्रिप्स, strips, स्ट्रिप्स. स्ट्रिप्स क्या होती हैं? धारियां. नेक्स्ट इज शार्प, sharp.
शार्प क्या होता है? नुकीला. नेक्स्ट इज फ्लैश, FLESH, फ्लैश. फ्लैश इज मास. नेक्स्ट स्विम, SWIM, स्विम. एंड द मीनिंग ऑफ स्विम इज तैरना. नेक्स्ट केव, CAVE, केव. केव क्या होती है? गुफा. नेक्स्ट इज एनिमी, ENEMY, एनिमी. एनिमी क्या होता है? शत्रु. नेक्स्ट इज ड्रैग, DRAG, ड्रैग. ड्रैग मीन्स खींचना. नेक्स्ट वन इज हंग्री, HUNGRY, हंग्री. हंग्री क्या होता है? भूखा. नेक्स्ट डिस्टेंस, DISTANCE, डिस्टेंस. डिस्टेंस क्या होता है? दूरी. नेक्स्ट हंट, HUNT, हंट. हंट मीन्स शिकार. आई थिंक बेटा दीज ऑल आर क्लियर टू यू. थैंक यू.